कंप्यूटर के आगे, लैपटॉप के आगे बहुत ज़्यादा यूजेज है मेरा, तो जिसकी वजह से मैं नहीं ज़्यादा देर बैठ पाती हूँ एक सेम पोस्चर के ऊपर, या मैं चलते हुए मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। मेरा बॉडी पोस्चर वैसा नहीं होता जैसा होना चाहिए, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मेडिकेशंस ले चुकी हूँ और मुझे वहाँ से कंप्लीट रिलीफ नहीं मिला। तो जब मैंने गूगल के ऊपर सर्च ऑन किया डॉक्टर उमर को, तो वहाँ उनके रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए, तो मैंने कहा क्यों ना यहाँ पर आकर इनसे ट्रीटमेंट लिया जाए। कैसे डॉक्टर साहब? जी ज़ैनब बताइएगा क्या प्रॉब्लम है? डॉक्टर साहब मेरा जो मेन प्रॉब्लम है वो मेरी बैक का पेन है, जो कि मैं बिल्कुल बैंड हो गई हूँ और ड्यू टू द रीज़न मैंने बताया आपको, जैसे कि मैं बहुत ज़्यादा वर्किंग आवर्स है, मेरे सिटिंग टाइम बहुत ज़्यादा है, तो मैं बिल्कुल एल शेप में बैंड हो गई हूँ। मेडिकेशन मैंने की, मुझे उससे कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ, तो इसलिए बस ट्रीटमेंट की तरफ आई हूँ। आपका पेन कौन सी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा ट्रिगर होता है? जब झुककर बैंड करने का काम होता है या वेट पुल ऑन करना होता है, तो उस वक्त मुझे बहुत ज़्यादा बॉडी में स्ट्रेचनेस फील होती है। ठीक है, आपके वर्किंग आवर्स क्या है? 9 to 5 वर्किंग आवर्स हैं, इसके अलावा भी फिर ड्यूरेशन बढ़ जाता है कभी कभी ड्यू टू रीज़न ऑफ वर्कलोड ज़्यादा हो तो। डेस्क जॉब है तो लैपटॉप का इस्तेमाल कितना है? बिल्कुल, वो भी बहुत ज़्यादा है, घर पर आने के बाद से उसका यूजेज है, फिर प्लस मोबाइल का यूजेज है, तो मतलब बैठने का काम बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से मुझे ये बैक इशू या मेरा बॉडी पोस्चर जो मेरा ख़राब हो रहा है। लाइफस्टाइल कैसा है ज़ैनब आपका? कुछ हेल्दी एक्टिविटीज़ हो रही हैं? टाइम मिल जाता है आपको एक्सरसाइज वर्कआउट के लिए? नहीं डॉक्टर साहब, बिल्कुल नहीं होता है, बहुत ज़्यादा मतलब इस मामले में कहें कि कोताही है, वरना वॉक करना और इस तरह की एक्टिविटीज़ होती हैं तो ये होता है कि थोड़ा सा बंदा रनिंग में रहता है, तो ये चीज़ें भी नहीं है जो रीज़न है। ओवरऑल अगर हम पूछें तो इस पेन को कितना अर्सा हो गया? कब से आप इस पेन को कैरी कर रही हैं? मैं 2 साल से इसको सर्वाइव कर रही हूँ। ठीक है, कैसे मैनेज कर रही थी? मेडिसिन लेती हूँ, पेन किलर्स लेती हूँ, टेम्परेरी रिलीफ होता है, कोई सोल्यूशन नहीं है ना इसका? तो मतलब बस इसी तरह से ट्रीटमेंट ऑन एंड ऑफ चल रहा है। आज से 2 साल पहले इसकी इंटेंसिटी इतनी नहीं होगी जितनी आज है। ऑब्वियसली बिल्कुल। ठीक है। और पोस्चर्स के इश्यूज होते हैं? बिल्कुल होते मेंटेन हैं। कर पाती हैं गुड सिटिंग पोस्चर? बिल्कुल नहीं, मेरे शोल्डर्स बैंड हो गए हैं, मैं बहुत ज़्यादा जो है वो जो एक स्ट्रेट पोस्चर आना चाहिए वो चीज़ नहीं है, वो मिसिंग है, चीज़ें हैं प्रॉब्लमेटिक। मैं कुछ असेसमेंट करता हूँ, चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम्स है। फॉरवर्ड में कीजिएगा। इससे ज़्यादा नहीं हो पा रहा। अच्छा, यहाँ तक आने में आपको पेन है? नहीं, मुझे पेन नहीं है डॉक्टर साहब, लेकिन इससे ज़्यादा पहले मैं 2 साल पहले ना अपने टोज को टच कर लेती थी, तो मुझे मतलब इतना प्रॉब्लम नहीं होता था, जैसे इससे ज़्यादा मैं बैंड नहीं कर पा रही हूँ अभी। उसको आप एक्सरसाइज भी करते होंगे ना? ऑब्वियसली। अच्छा, ये एक्सटेंशन करें, हाथ रखें, वो पीछे की तरफ मूव करें, ये इससे ज़्यादा नहीं हो रहा। ठीक है, रोटेशंस करें दोनों तरफ, लेफ्ट राइट, ये इतनी है जी, बिल्कुल इधर करें, ठीक है। अच्छा, आप जरा सीधी करें, आपका ये राइट शोल्डर भी देखें जरा, ड्रॉप है जी, बिल्कुल। आपको फील होता है या नोटिस होता है? कोई आपका कोलीग आपसे कहता है कि आपका शोल्डर वॉक करते हुए मुझे चीज़ फील होती है कि थोड़ी है ये प्रॉब्लम। और ये जरा देखें साइड से, ठीक है, थोड़ा सा हैंड स्ट्राइक पे आ रहा है जी, ठीक है, सही है। पोस्चर तो इससे ये सब कंफर्म करता है कि आपका सिटिंग पोस्चर तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं। बिल्कुल। आप काम करते हुए पोस्चर का ध्यान नहीं रखते। जी, बिल्कुल। नेक को लेफ्ट और राइट टर्न कीजिए, कितनी जाती? इतनी जा रही है, दैट्स इट। लेफ्ट, दैट्स इट, दैट्स इट। ठीक है। ऊपर देखिएगा, ऊपर ऊपर, ये फिर भी बेहतर है कुछ। जी, ये बेहतर है। नीचे स्ट्रेच करने में ये स्ट्रेच में इससे ज़्यादा नहीं है बस, और ज़्यादा देर करो तो फिर उसमें पेन होता है। ये पेन है जी, ये जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। अच्छा, ये देखें, ये बिल्कुल बहुत बहुत ज़्यादा। ठीक है ठीक है। शोल्डर से जरा रेंज चेक करना। अच्छा, ये ऐसे जी, इसी देखें ना, और इससे ज़्यादा नहीं हो रहा। ना करें, इससे ज़्यादा नहीं हो रहा डॉक्टर साहब, इतना हो जाएगा बस, इससे ज़्यादा नहीं हो रहा है। बिल्कुल बिल्कुल, जो शोल्डर पेन है ना वो मेरा स्टार्ट हो रहा है। बहुत बुरा हाल किया हुआ आपने अपनी ये बॉडी का, ठीक है। और इसकी रीजन क्या है? लैक ऑफ एक्सरसाइजेस एंड पुअर सिटिंग पोस्चर्स। ग्रिड जो दिखा रहा है ना, बहुत आपका राइट शोल्डर बहुत ड्रॉप है, व्हाट डिफरेंस है? अच्छा खासा। अच्छा जरा हाथ भी खोलें, ठीक है, और बिल्कुल ऐसे लेके आएंगे इक्वली दोनों को, लेके आए। ओहो बहुत बुरा हाल किया हुआ आपने अपनी बॉडी का, लिटरली। तो ये आगे पीछे नहीं होना चाहिए डॉक्टर साहब? अरे नहीं भाई, ये बिल्कुल ये बैलेंस आना चाहिए सर। अच्छा,
अच्छा खासा डिफरेंसेस है ना। जो राइट लेग है उसकी भी शॉर्टनिंग है, ठीक है। ये सारी मिसअलाइनमेंट्स, पुअर पोस्चर, मिसअलाइनमेंट्स, ये भी अभी पेनफुल होते हैं ना जब ज्यादा स्ट्रेस होता है। ये सारा ये बहुत ज्यादा ये ज्यादा। इस टांग को बिल्कुल सीधा उठाइएगा विदाउट बेंडिंग योर नी जी। और जी इसमें पेन आ रहा है यहाँ पे बहुत, इसको उठाइए ये, ठीक है ये भी पेनफुल है। मिसअलाइनमेंट से अच्छी खासी सही है। मसल्स का भी आपने बिल्कुल हशर नशर किया हुआ है अपने, ठीक है। तो इस पे काम शुरू करते हैं, इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा। एक सेशन में रिजल्ट्स आएंगे सर? एक सेशन में बिल्कुल आपको बेहतरी महसूस होगी, लेकिन हमें मुकम्मल इस चीज से आपको निकालने में 3 से 5 सेशंस का होता है। बट हमारा एक सेशन होगा, उसके बाद 3 दिन का ब्रेक, 3 दिन बाद हम आपको फॉलोअप पे बुलाते हैं। ठीक है, जैसे जैसे प्रोग्रेस होती जाएगी, आपकी प्रॉब्लम्स जो है वो सॉर्ट आउट होते जाएंगे, तो सेशंस के बीच जो इंटरवल है हम उसको बढ़ाते जाएंगे। पहला 3 दिन बाद, सेकंड में हमें प्रोग्रेस मिलेगी तो फिर हम आफ्टर 5 डेज, फिर आफ्टर 10 डेज, इस तरह से हम 4 से 5 सेशंस में इसको करेंगे और ये क्योर हो जाएगा। ठीक है, साथ साथ प्रॉब्लम नहीं होगी जी, बिल्कुल नहीं होगी अगर आप उसका ख्याल रखेंगे। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ दें। ठीक है, हम साथ साथ आपको एजुकेट करेंगे, आपको समझाएंगे एक्सरसाइजेस के बारे में, पॉस्चर एजुकेशन के बारे में। आपने इन सब चीज़ों का, बॉडी को मेंटेनेंस चाहिए। अगर आप अपनी बॉडी की मेंटेनेंस नहीं करेंगे, सिर्फ इस्तेमाल करेंगे, उससे काम लेंगे सारा दिन और ख्याल नहीं रखेंगे एक्सरसाइजेस का, तो फिर बैक टू जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो मेंटेनेंस की जरूरत रहती है, वो आपने करना है। ठीक है, चले ट्रीटमेंट शुरू करते हैं। पेन तो नहीं हो रहा है ना? सुनने में और देखने में जब तक एक्सपीरियंस ना हो तो लोग ऐसा लगता है, अक्सर पेशेंट आते हैं, लोग और करते हैं नीडलिंग करवाने से, थोड़ा करने से। हाँ, मुझे भी ऐसा फील हो रहा था कि बहुत पेन होगा ये। पहली नीडल के बाद सारा डर और खौफ खत्म हो जाता है और बिल्कुल पेनलेस होता है। ज़ैनब, ज्यादा पेन तो नहीं हो रहा इसमें? डॉक्टर साहब थोड़ा है पेन, मतलब थोड़ा बर्दाश्त। बताइएगा, मैं इसको जरा सा यूज कर रहा हूँ। ये ठीक है जी, बेहतर। इसका बताइएगा ये ठीक है जी, ऐसे बस 3 to 4 मिनट्स। ओके। ये थोड़ा सा होगा नॉर्मली।
नाक से गहरी सांस लें, मुंह से बाहर, एक्सेल आउट कंप्लीटली। गुड। अगेन, एक्सेल आउट। गुड। अगेन, अगेन। Observe same position. Good. Relax, huh? Easy. Easy. Relax, huh? जी। Easy. Relax. Easy. Relax. Relax. आपने move नहीं होना चाहिए। Ready? नहीं आप Relax. Easy. अच्छा, ज़ैनब आप देखें, अब मसल्स आपके सॉफ्ट है, बेहतर है ना? ठीक है। अब आप नेक को टर्न करें इधर। आप कैसे रेंज आपकी पीछे नजर आ रहा है? ठीक है। ये कॉर्नर देखिए नजर आ रहा है? ठीक है। अच्छा, ऊपर का तो आपका ठीक था, नीचे स्ट्रेच करने में आप देखें, अब कैसा है? एनी डिस्कम्फर्ट ओवर हियर? सीधा बैठे, तो शोल्डर्स देखें आप बिल्कुल अब बैलेंस। अच्छा, अब आप वो हाथों का जैसे हमने किया था वो करके देखें हम जरा, बैलेंस में थोड़ा करें। हाँ, परफेक्ट। ठीक है। इसके बाद हम फिर अभी आपका वेट के साथ भी चेक करते हैं। अच्छा बोलिए। ठीक है, ये भी देखें, बैलेंस है, नजर आ रहा है? जी जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। ठीक है। ठीक है। अब अपना आप कुछ सीधा महसूस हो रहा है आपको? काफी बेहतर महसूस हो रहा है। बैठे थे आप, ग्रेड पे आइएगा। हमारा ग्रेड भी दिखा रहा है कि आप बिल्कुल अच्छी अलाइनमेंट में आ चुके हैं जी। मेंटेन आपको खुद करना है, अगर ख्याल रखेंगे तो और बेहतर होगा। बिल्कुल। और नहीं रखेंगे तो मजीद पूरे की हो जाएगा। नहीं इंशाल्लाह सब कंटिन्यू करते हैं डॉक्टर साहब। तो हमारे पास आई थी ज़ैनब फातिमा, जिनके कुछ इश्यूज थे जो आपने देखे, जो उन्होंने बताए थे और हमने चेक करके भी आपको दिखाया। इनका शोल्डर जो था वो डिसबैलेंस था, राइट शोल्डर इनका ड्रॉप था, राइट लेग जो थी इनकी उसमें शॉर्टनिंग थी, और इनकी जो थोरेसिक स्पाइन की अलाइनमेंट थी, इनकी बॉडी रोटेट थी एक साइड पे, जिसकी वजह से इनका ये वाला जो बैलेंस था ये भी इक्वल नहीं आ रहा था। तो हमने उस पर ट्रीटमेंट किया, कुछ जगह पे मसल स्पैज़म थे जिस पर हमने नीडलिंग की, ड्राई कपिंग की और अपने टूल्स के साथ, गैजेट्स के साथ उनको रिलीज़ किया, और उसके बाद हमने इनकी एडजस्टमेंट्स की, और एडजस्टमेंट्स के बाद हमने आपको इनकी वो सारी अलाइनमेंट्स जो ट्रीटमेंट से पहले आउट थी वो दोबारा दिखाई करेक्ट पोजीशन में। तो ज़ैनब आप कैसे फील कर रही हैं? बहुत बेहतर। अब इस बेहतरी को मेंटेन रखना आपने, सही है। एक्सरसाइजेज मैं आपको समझाऊंगा, आपको मैं वीडियो शेयर करता हूँ, और वो एक्सरसाइज फॉलो करें, पोस्चर का ध्यान रखें, और 3 दिन के बाद आपने फॉलोअप विजिट पे आना है। उसमें देखेंगे इंशाल्लाह बेहतरी होगी तो फिर हम मज़ीद उसमें वक्फा बढ़ा देंगे और नेक्स्ट सेशन फिर लाइन अप करेंगे। चलें, टेक केयर, वेलकम, अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ज़ैनब फातिमा है और मैं यहाँ मौजूद हूँ डॉक्टर उमर के क्लिनिक पे। और यहाँ आने का जो मेरा मेन रीज़न था वो मेरे बॉडी पेंस, मेरा बैक पेन जो कि मेरा मेजर इशू है, जिसकी वजह से मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। और मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी ड्यू टू द सिटिंग आवर्स मेरे बहुत ज़्यादा हैं, कंप्यूटर के आगे, लैपटॉप के आगे बहुत ज़्यादा यूजेज है मेरा, तो जिसकी वजह से मैं नहीं ज़्यादा देर बैठ पाती हूँ एक सेम पॉस्चर के ऊपर, या मैं चलते हुए मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है। मेरा बॉडी पॉस्चर वैसा नहीं होता जैसा होना चाहिए, एक गुड लुकिंग पॉस्चर। तो मेन रीज़न यहाँ आने का ये था। मुझे मेरे फ्रेंड ने सजेस्ट किया कि क्यों ना आप किसी कायरो को ट्राई करो, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मेडिकेशंस ले चुकी हूँ और मुझे वहाँ से कंप्लीट रिलीफ नहीं मिला। तो जब मैंने गूगल के ऊपर सर्च ऑन किया डॉक्टर उमर को, तो वहाँ उनके रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए। जब मैंने उनके रिव्यूज़ पढ़े तो काफ़ी सारे पेशेंट्स जो हैं जो यहाँ से ट्रीटमेंट ले चुके थे, उनके बहुत अच्छे रिव्यूज़ वहाँ पर ऐड थे। तो मैंने कहा क्यों ना यहाँ पर आकर इनसे ट्रीटमेंट लिया जाए और मैं अपना भी रिव्यूज़ में ऐड करूँ। थैंक यू।